हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। आई होप आप सब ठीक होंगे। फ्रेंड, आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं स्फिग्मो मैनोमीटर से बीपी कैसे चेक करते हैं स्टेथोस्कोप की सहायता से। तो फ्रेंड, चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो फ्रेंड, सबसे पहले हम स्फिग्मो मैनोमीटर के कफ को हाथ में अच्छी तरह से बांध लेंगे, एकदम टाइट करके। उसके बाद में हम स्टेथोस्कोप लेंगे। स्टेथोस्कोप को स्फिग्मो मैनोमीटर के दोनों पाइप के बीच में अच्छे से रख लेते हैं। उसके बाद में स्फिग्मो मैनोमीटर के बल्ब के बॉल को अच्छे से टाइट करेंगे ताकि गैस बाहर ना निकले। उसके बाद में हम उसमें प्रेशर देंगे। फ्रेंड, प्रेशर कम से कम 180 तक होना चाहिए। तो फ्रेंड, हम प्रेशर देते हैं। तो फ्रेंड, 180 के प्रेशर जाने के बाद हम उसको धीरे धीरे नीचे करेंगे। और ध्यान रखेंगे फ्रेंड, इसमें स्टेथोस्कोप में हमें हार्ट बीट की आवाज़ सुनाई देगी। फ्रेंड, जहाँ से आवाज़ आना स्टार्ट होती है वो होता है हमारा सिस्टोलिक। फ्रेंड, देखिए हो रहा है, धीरे धीरे पारा नीचे जा रहा है। फ्रेंड, हमारा ये होता है सिस्टोलिक। और उसके बाद में और धीरे धीरे नीचे करेंगे तो वो होता है जहाँ पे आवाज़, एक कंडीशन आती है जहाँ पे आवाज़ बंद हो जाती है, नहीं सुनाई देती, वो होता है डायस्टोलिक। तो फ्रेंड, इस तरीके से हम अपना बीपी चेक करते हैं।